Hello, my dear kids. This is Chetan sir. Good morning, everybody, my dear kids. This is lecture number 13, chapter number 4. And the heading of this chapter is motion in a plane. Okay. So, my dear kids, this physics is belonging to NCERT class 11 physics, whereas the heading of the concept is projectile motion. Basically, we are going to see 4.12 projectile motion. And this is belonging to beta series. My version of physics, I'm trying to explain the best physics in a possible easiest way. Fine. So you'll get regular updates at the YouTube channel Physics Indian Professor. And today's concept is projectile motion, my dear kids. Fine. So basically, till today, up to lecture number 12, we heard about motion in a plane, motion in two dimension. In the last chapter, motion in a straight line, we heard about motion in one dimension. मतलब जब मोशन स्ट्रेट लाइन में होता है तो मोशन इन अ स्ट्रेट लाइन बोलते हैं मोशन इन वन डायमेंशन वी यूज्ड टू से बट व्हेन द बॉडी विल बी गोइंग टू मूव अलोंग द प्लेन सरफेस ओके इनटू टू कोऑर्डिनेट्स इनटू टू डायमेंशंस इट विल बी कॉल्ड एज मोशन इन अ प्लेन ठीक है सो वी सॉ अप टू नाउ मोशन इन अ स्ट्रेट लाइन एज वेल एज मोशन इन अ प्लेन नाउ वी आर गोइंग टू सी वी आर गोइंग टू स्टडी मोशन इन अ three dimension motion in space motion in three coordinates are you getting my point my dear kids motion in a three instead of using a motion in three dimension if we use doesn't make any difference okay So motion in 3D means D stands for dimension. ठीक है. So there is a variation into three dimension means there will be variation in X, Y and Z coordinates. Okay. So whatever you are locating the object, you are locating that object into free space. तो अगर किसी object को आप locate कर रहे हो, okay. So simply you are defining the position of that object into free space. If I say the ball is somewhere here, okay, somewhere here with the red color you are showing like this. So iska matlab kya hai sir? This ball may be anywhere. We don't know that. Since you are taking an example as that ball is here, lekin where you are locating this? So first of all, you'll take a reference frame. Okay. So if you put the two coordinates, X coordinate as well as Y coordinates, simply you are locating the position of the ball into two coordinate system, into plane. But if you enhance this two coordinate system into three with extra Z axis, so you will locate this ball. You will locate this ball into somewhere into free space. आपने इस बॉल को कहाँ पे बता दिया? You are saying that the ball is located, specified into free space, into three coordinate system, into three dimensional motion. Okay, three dimension, not motion. So, hum sirf location ka bata rahe hain, pata. We are specifying the position of the ball into free space. Abhi ye motion nahi hua. Okay, now we'll come to the motion. We'll come to the motion. See here. When a person is standing. ऐसा कोई बंदा खड़ा है नाउ दिस पर्सन विल थ्रो अ बॉल सो इफ ही थ्रोज अ बॉल समवेयर हियर सो इट विल बी यूजिंग द बॉल्स लोकेशन और द बॉल्स मूवमेंट विल बी कहां पे होगा थ्री डायमेंशनल बट टू स्पेसिफाई द पाथ ऑफ द मोशन ऑफ अ बॉल विल बी अ डिफिकल्ट टास्क टू लोकेट मेरी बात समझो हमको पाथ ऑफ द बॉल को अगर स्पेसिफाई करना है सो दैट विल बी अ वेरी डिफिकल्ट थिंग इनटू थ्री डायमेंशन ऑल्दो वी कैन डू दैट इजीली थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाएगा समझने में ठीक है सो इंस्टेड ऑफ डूइंग दिस मैं क्या करूंगा इसको वी आर गोइंग टू टेक वन थिंग व्हाट सर व्हाट यू आर गोइंग टू डू सर अभी हम लोग क्या करते हैं वी आर गोइंग टू टेक दिस एज एक्स एक्सिस ओके एंड दिस एज वाई एक्सिस एंड What we are doing, sir, here, x-axis, घुमा के क्या मिला? Simply, we are changing the position of observation.
पहले हम यहां से देख रहे थे एक्स वाई जेड को, नाउ आई एम गोइंग टू सी फ्रॉम हियर, यहां से देखूंगा मैं इसको. ओके, सो बाय दिस व्हाट वी कैन डू, वी कैन डू दैट की दिस विल बी अ प्लेन. हम इसको एक प्लेन बनाएंगे, प्लेन ऑफ द टू डायमेंशन. सो द बॉल मूवमेंट इज टेकिंग प्लेस इनटू अ प्लेन, ऑल्दो दिस इज थ्री डायमेंशनल मोशन. ये थ्री डायमेंशनल मोशन है लेकिन हम इसको टू डायमेंशनल बनाएंगे टू गेट ईज, थोड़ा सा इजी बन जाए समझने के लिए. आर यू गेटिंग माई पॉइंट माई डियर किड्स? सो वेन यू जस्ट थ्रो अ बॉल इन टू फ्री स्पेस, सो यू आर गेटिंग द मोशन इन थ्री डायमेंशन. बट टू मेक ईज दैट कंसेप्ट, वॉट वी आर डूइंग, वी आर यूजिंग ओनली टू कोऑर्डिनेट्स आउट ऑफ थ्री. तो हमने प्लेन को घुमा दिया, हमने कोऑर्डिनेट सिस्टम को घुमा दिया, हमारा जो लोकेशन ऑफ ऑब्जर्वेशन है हमने चेंज कर दिया. So we are using only two coordinates instead of three. So that will be going to help you to get understand the motion of a body into three coordinates, three dimensions. ठीक है? So based upon this, we are going to develop a concept called projectile motion. Projectile motion. ठीक है? तो जो ball है, वो x y plane में move करता है into a curved path. फॉर एग्जाम्पल पैराबोलिक पाथ, इस तरह का. ठीक है, इस तरह का ट्रेजेक्ट्री पाथ में अगर कोई बॉल या कोई पार्टिकल और एल्स अ स्टोन और एल्स एन ऑब्जेक्ट विल ट्रेवल इन टू द पाथ ऑफ ट्रेजेक्ट्री एस्पेशली इन टू कोऑर्डिनेट सिस्टम, सो दैट ऑब्जेक्ट इज कॉल्ड एज प्रोजेक्टाइल एंड द मोशन रिलेटेड टू दैट प्रोजेक्टाइल इज कॉल्ड एज प्रोजेक्टाइल मोशन. क्या मेरी बात आपको क्लियरली समझ में आई बच्चों, मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूं? हम तो किसी चीज को फ्री स्पेस में फेंक रहे हैं इनटू थ्री डायमेंशन, बट वी आर कॉन्ट्राडिक्टिंग और वी आर मेकिंग कॉन्ट्रैक्शन ऑफ थ्री स्पेस इनटू टू डी. तो प्लेन में बना रहे हैं उस मोशन को हम, सो दैट मोशन इज कॉल्ड एज प्रोजेक्टाइल मोशन. ठीक है, ये बात सिंपल तरीके से समझ लो. बिकॉज यू नो व्हेन यू थ्रो अ बॉडी बेसिकली दैट अ मोशन, दैट मोशन विल बी थ्री डायमेंशनल मोशन, लेकिन हम फिर भी इसको टू डायमेंशंस में डाल के अपने अपने इक्वेशंस अपने हिसाब से बनाते जाते हैं. ओके, फाइन. सो इन द बुक दे विल नॉट मेंशन दैट कि थ्री डायमेंशन मोशन है बोलेंगे एक बार, लेकिन सिर्फ टू ही डायमेंशंस यूज कर रहे हैं. दे आर नॉट गोइंग टू मेंशन दैट. वी नीड टू अंडरस्टैंड दैट. उस लॉजिक को हमें ही समझना पड़ेगा. बिकॉज when any diagram you see into the paper, into the book, you're going to see only two dimensions. ठीक है, three dimension में आपको दिखेगा नहीं, वरना वो ball बाहर आ जाएगा paper से. Okay, now we are going to see terms related to projectile motion. Projectile मोशन. ठीक है, टर्म्स रिलेटेड टू प्रोजेक्टाइल मोशन. नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल ये प्रोजेक्टाइल होता क्या है, वी नीड टू सी दिस वन. प्रोजेक्टाइल मींस व्हाट, प्रोजेक्टाइल का मतलब क्या है? सर, क्या प्रोजेक्टाइल का मतलब कोई भी ऑब्जेक्ट हो सकता है? या इट इज द बॉडी, बॉडी. ठीक है, कोई भी बॉडी हो सकती है. थ्रोन इनटू स्पेस एंड अलोड to fall freely, freely under what? Under gravity. अगर आप किसी भी चीज को क्या करते हो, say for example, किसी भी चीज को आप अगर उछालते हो, whatever type of object, किसी भी तरह का object हो, if you throw into free space,
होगा क्या बताओ मुझे. What will happen? You just tell me. एक ऑब्जेक्ट है आपने यहां से लेके किसी चीज को फेंका, ठीक है. You are throwing an object into free space. ये ऑब्जेक्ट है. So you are throwing this somewhere. यहां पे ऐसे फेंक allocate करके. And it will reach to the ग्राउंड सरफेस. वो जाके कहां पे रीच करेगा? ग्राउंड सरफेस को, है ना. बिकॉज इट विल बी गोइंग टू ट्रेवल इन टू पाथ, पर्टिकुलर पाथ, ठीक है. सो दिस विल मूव फ्रॉम हियर टू हियर, देन इट विल कम बैक टू द ग्राउंड सरफेस. सो बेसिकली यू कैन सी द पाथ कॉल्ड ट्रैजेक्टरी, कर्विलीनियर पाथ आ जाता है. एंड दिस ऑब्जेक्ट विल बी गोइंग टू रीच मैक्सिमम हाइट, ठीक है. मैक्सिमम हाइट को जाके रीच होता है, देन इट विल कम बैक. व्हाई इट विल कम बैक? इट इज ड्यू टू व्हाट? इट इज ड्यू टू ग्रेविटेशनल फोर्स. इट इज ड्यू टू ग्रेविटी, है ना. सो यू कैन से दैट व्हेन द बॉल इज थ्रोन और एनी बॉडी इज थ्रोन इनटू स्पेस एंड अलाउड टू फॉल फ्रीली, इट विल बी गोइंग टू फॉल अंडर ग्रेविटी. तो नीचे ही आके रीच करेगा वो, ठीक है. बट द पाथ थ्रू विच दिस बॉडी इज थ्रोन इज कॉल्ड एज प्रोजेक्टाइल, क्योंकि ये स्पेस में है, इसी को प्रोजेक्टाइल कहते हैं. सो इज दैट क्लियर माय डियर किड्स? दिस टॉपिक विल बी वेरी इंटरेस्टिंग अकॉर्डिंग टू मी थ्रू आउट फिजिक्स, स्पेशली प्रोजेक्टाइल मोशन जो है ना, बहुत ही इंटरेस्टिंग रहेगा. अभी कितने लोग इसको ध्यान देके सुनते हैं, इट डिपेंड्स अपॉन देम, दैट्स इट. ओके, सो द फर्स्ट पॉइंट आई मेड इट, मैंने बना दिया. सो नाउ मुझे कुछ एग्जांपल्स आपकी तरफ से चाहिए. प्रोजेक्टाइल का मतलब क्या है? मैंने तो आपको एक एग्जांपल बता दिया वैसे. टेल मी क्विक से, I want some examples. Examples of projectile. Fat se. Jaldi se. Bat ball playing. Okay. Can we say that ki shot put thrown by an athlete? Kya ye example le sakte hain? Yes. Shot put feka jata hai na. What about javelin? Thrown by an athlete. ठीक है. So whatever you are throwing, whatever you are throwing, it should be thrown. अगर आप 45 degree बना के throw करते हो, okay? If you are throwing any object with a 45 degree, you will get the maximum distance traveled by that projectile. मतलब ये कोई भी चीज को आप 45 degree पे फेंक रहे हो तो वो maximum distance travel करता है. This is my explanation as well as interception of the meaning of the projectile motion is also that. Matlab projectile motion ko agar 45 degree angle pe throw kiya jaye, even this concept will be used into sports. Sports mein bhi jab training diya jata hai, the trainers will ask to athletes or sportsmen to throw objects at 45 degree angle by making, yeah, by that the ball will reach the maximum distance of the projectile. Yeah, baseball keh sakte ho, koi dikkat nahi vaise. Lekin hota kya hai bachcho, distance covering wale jo bhi games rehte hain, distance covering, goal set wale nahi, distance covering wale, those who will throw that particular object to the maximum distance, aise wale hote hain na,
उसमें स्पेशली ये वाला एंगल यूज किया जाता है, 45 डिग्री वाला एंगल, ठीक है। अ बॉम्ब रिलीज्ड फ्रॉम अ प्लेन इन लेवल फ्लाइट, सर ये लेवल फ्लाइट क्या होता है सर? लेवल फ्लाइट इन द सेंस दैट प्लेन शुड बी हॉरिजॉन्टल, आपका प्लेन है तो वो आपका प्लेन का जो विंग है इट शुड नॉट बी क्या कहते हैं, और एक टर्म यूज किया जाता है अनस्टेबल फ्लाइंग मतलब अस्थिर होके फ्लाई करते रहना फिर बॉम्ब को फेंकना, ऐसे ऐसे करते हुए घूमते हुए कैसे भी, यू कैनॉट थ्रो अ बॉम्ब एंड दैट विल बी नॉट कंसिडर्ड एज अ प्रोजेक्टाइल, वो प्रोजेक्टाइल की तरह नहीं जाएगा। इफ ऐसे लेवल फ्लाइट से जाएगा और ऐसे जाते वक्त इफ इट रिलीजेस सो डेफिनेटली इट विल बी गोइंग टू फॉल, यहां से अगर छोड़ेगा तो इट विल बी गोइंग टू ट्रेवल लाइक अ प्रोजेक्टाइल मोशन फ्रॉम द मैक्सिमम हाइट यू आर थ्रोइंग दैट ऑब्जेक्ट। मतलब बेसिकली प्रोजेक्टाइल मोशन ऐसा होता है हाफ चंदा मामा, बट द प्लेन इज हियर तो सिर्फ हाफ ऑफ द पार्ट ट्रेवल करेगा, बात समझ रहे हो, ऐसे नहीं जाएगा फिर। We are talking about bomb. We are not talking about missiles. Keep it in mind. ये चीज आपको पता रहनी चाहिए. Okay. Arrow. Yes. An arrow is also the best example of the projectile. तो projectile का भी arrow भी बहुत ही best example है. चलो कोई बात नहीं. Okay. So this is your plane. The bomb. Bomb. Cluster bombs ले लो. Cluster bombs will be going to use the projectile path. A motion of shell fired from gun. Yes, correct. एक क्या होता है? तोप होता है. Say for example, Bofors gun. From this, if shell will be going to hit, so definitely it will be going to travel the path of trajectory. So this motion is called as projectile motion and the shell is called as projectile. ठीक है, good Parijan. So we need to understand the physics. किसी भी concept के पीछे छुपा हुआ physics रहता है ना, systematic study जिसको आप कहते हो, उसी को physics कहते हैं. वो चीज properly समझनी चाहिए हमें. Fine, okay. Now the projectile motion का meaning क्या है? या आपको पता है व्हाट डू मीन बाय फिजिक्स? फिजिक्स डजंट मीन ओनली इमेजिनेशन, सिस्टमैटिक स्टडी करना, सिस्टमैटिक स्टडी से ही इमेजिनेशन बनते हैं. सो इफ यू डू सिस्टमैटिक स्टडी ऑफ एनी ऑब्जेक्ट साइंटिफिकली दैट विल बी कॉल्ड एज फिजिक्स. ठीक है, ओके. सो प्रोजेक्टाइल मोशन क्या होता है? ठीक है, इट इज द मोशन associated with the body. कौन सी वाली body? तभी हमने लिया था ना, कोई भी object. With the body thrown into space. ठीक है. And allowed to fall freely under क्या बताओ? Under gravity. Okay. So हमने क्या बोला? Projectile is the body. यहां से बोला था हमने, is the body thrown into space and allowed to fall freely under gravity. And if the motion is associated with the body thrown into space and allowed to fall freely under gravity, तो उस motion को हम projectile motion बोलते हैं. ठीक है, मतलब किसी body को हमने throw करा और यहाँ से लेके यहाँ तक आया. ठीक है, so this motion through this path, ठीक है, इसी को हम लोग क्या बोलेंगे? Projectile motion बोलेंगे. This is called as projectile motion. Simple है, clear? Is that clear, my dear kids? Projectile motion किसको बोलते हैं?
यस सो वन वन कंसेप्ट्स आर वेरी मच इम्पोर्टेंट. ठीक है, एक एक कंसेप्ट जो है ना बहुत ही इंपॉर्टेंट रहते हैं, तो उन चीजों को समझना वो भी बेहतर ढंग से जरूरी है. ओके, नाउ वी आर गोइंग टू सी द वेलोसिटी. वेलोसिटी ऑफ व्हाट, किसी भी चीज को आप फेंकते हो. ठीक है, वेलोसिटी ऑफ प्रोजेक्शन. वेलोसिटी ऑफ द प्रोजेक्शन इज नथिंग बट इट इज द वेलोसिटी. इट इज द वेलोसिटी विथ विच द बॉडी इज प्रोजेक्टेड. ठीक है, तो किसमें, इनटू द स्पेस. चलो इनटू द स्पेस. ओके, सो व्हेन यू आर थ्रोइंग एन ऑब्जेक्ट फ्रॉम दिस प्लेन सरफेस. ठीक है, ऐसे कुछ आप थ्रो कर रहे हो, इनिशियली यू आर गिविंग सम वेलोसिटी, से फॉर एग्जांपल एक्स मीटर पर सेकंड. ठीक है, सो दिस इज नथिंग बट एक्स मीटर पर सेकंड इज वेलोसिटी ऑफ प्रोजेक्शन. इट इज द वेलोसिटी विथ विच द बॉडी इज प्रोजेक्टेड इनटू द स्पेस. बस यही है आपका. ये क्या बन जाएगा, वाई एक्सिस बन जाएगा और ये आपका एक्स एक्सिस बन जाएगा. ठीक है, ऑल्दो यू आर यूजिंग व्हाट, यू आर यूजिंग थ्री डायमेंशनल स्पेस, लेकिन ये जो जेड है ना, दिस विल बी नॉट यूटिलाइज्ड. व्हाई, बिकॉज़ द प्रोजेक्टाइल इज यूजिंग ओनली टू कोऑर्डिनेट्स, इट इज नॉट यूजिंग थर्ड कोऑर्डिनेट. ठीक है, बस यही चीज है. सो यू कैन सिंपली शिफ्ट दिस वाई एक्सिस जस्ट बाय डूइंग दिस. वेक्टर शिफ्टिंग आप कर सकते हो. ठीक है, ऐसे सिंपल है और कुछ नहीं. ओके, नाउ वी आर गोइंग टू सी द नेक्स्ट कंसेप्ट कॉल्ड एंगल ऑफ प्रोजेक्शन. ठीक है, नाउ इट इज द एंगल. तो एंगल ऑफ प्रोजेक्शन होता क्या है, इट इज द एंगल बिटवीन द हॉरिजॉन्टल सरफेस एंड द डायरेक्शन ऑफ प्रोजेक्शन ऑफ द बॉडी. ठीक है, तो बेसिकली हम लोग क्या बोल रहे हैं, व्हाट वी आर ट्राइंग टू से दैट हियर इज द एक्स एक्सिस, है ना, तो हियर इज द वाई एक्सिस. नाउ यू आर टेकिंग एन ऑब्जेक्ट, आपने ऑब्जेक्ट लेना है. ओके, सो you are taking this object so this is the object you have thrown from where, from the x axis. theek hai, wait, so this is trajectory. trajectory matlab kya hota hai, curved path hota hai through which projectile has passed, traveled, hai na. but if you put a tangent over this curve, agar yahan pe aapne ek tangent bana liya, when you form an angle, ye jo angle theta hai na between this tangent, tangent ko kya kehte hain, direction of projection kehte hain ऑफ द बॉडी. ओके, बॉडी क्या है, यहाँ पे बॉल है. ठीक है, दिस इज योर बॉडी
And this is what? This is direction of projection. And horizontal surface is x-axis. आपका जो ये x-axis है ना, इसको horizontal surface कहते हैं. So ये जो angle है ना, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं? Angle of projection. Simple. Clear? चलो. So अगर concept अच्छी तरह से समझ में आने लगे ना, मजा आता है वैसे. Trajectory of a projectile. Trajectory of a projectile किसको कहते हैं सर? See, it is the path traced. Trace मतलब क्या होता है? Phone call tracing. Person tracing who is fallen into the sea or ocean or river. Trace करना मतलब पकड़ना. Okay, it is the path traced by the projectile. ठीक है, कोई body है या कोई object है तो during its motion उसने एक path को पकड़ा हुआ है. ठीक है, कोई object है तो ऐसे थ्रो करने के बाद उस प्रोजेक्टाइल ने इस पाथ को पकड़ा हुआ है. सो दिस पाथ इज नथिंग बट क्या कहते हैं इसको? एक्स एक्सिस कहते हैं, इसको वाई एक्सिस कहते हैं, और इस पाथ को कहते हैं ट्रेजेक्ट्री ऑफ अ प्रोजेक्टाइल. इज दैट क्लियर माय डियर किड्स? सिंस द बॉल इज हैविंग इट्स मोशन, कहां से लेके कहां तक? इनिशियल पॉइंट से लेके फाइनल पॉइंट तक. सो we are observing that there is a motion of a projectile where the path, ye jo path hai na, isko trace kiya gaya hai kisse? Projectile ke dwara. And this path is called as trajectory of a projectile. Simple hai. So do you got this my dear kids? Now we are going to see the new concept. Theek hai, explanation of projectile motion. Explanation of projectile motion. So we are going to see the explanation. Hum log iska abhi. Okay. So here is the heading of explanation of projectile motion. So we are going to see first of all a diagram, my dear kids. To hum log diagram dalenge, fir uska explanation करेंगे, राइट? सो आई विल बाइफर्गेट, ऐसे दो हिस्से बनाऊंगा, सो दैट इन वन कॉलम आई एम गोइंग टू पुट द डायग्राम एंड इन अनदर कॉलम आई एम गोइंग टू राइट एन एक्सप्लेनेशन. ठीक है, थोड़ा सा बड़ा डायग्राम निकालते हैं सो दैट वी शुड गेट दिस कंसेप्ट प्रॉपरली, अच्छी तरह से इसको समझ पाए. ओके, so this is y axis. चलो, अगर यहाँ पे हम लोग ये वाला बड़ा वाला सर्कल ले लेते हैं ऐसे, इसको ऐसे यहाँ पे ऐसे. ओके, सो इफ आई टेक लाइक दिस, ऐसे ले लूं तो सही रहेगा. ऐसे ये सही है. ओके, सो कैसा लग रहा है डायग्राम बच्चों? इज दिस नाइस? सर डायग्राम बहुत अच्छा है सर. आपने बॉल को फेंका ऐसे ही, फिर बॉल आके गिरा सर. डायग्राम इज नाइस, 10 out of 10 सर. ओके, सो व्हाटएवर वी आर ट्राइंग टू डू विद द एक्सप्लेनेशन, वो थोड़ा सा
इन्फ्लुएंशियल होना चाहिए यार, तभी जाके मजा आता है समझने में चीजों को। ठीक, चलो ये ऑब्जेक्ट यहाँ पे बना दिया और एक यहाँ पे कहीं ना कहीं बना देते हैं, सो दैट एक्सप्लेनेशन करते वक्त थोड़ा सा मजा आ जाए। ओके, ये तो इतना हो गया। सो दिस इज योर प्लस वाई एक्सिस प्लस एक्स एक्सिस, है ना। नाउ यहाँ पे एक एरो मार्क यूज करूंगा, आई विल यूज डिफरेंट कलर इंस्टेड ऑफ ब्लैक, ग्रीन भी नहीं, प्रोबेबली ब्लू यूज करूंगा, सो लाइक दिस। ओके, इज इट विजिबल माई डियर किड्स, दिख रहा है? नाउ आई एम यूजिंग एरो मार्क, सो द इनिशियल वेलोसिटी एट द ओरिजिन और इनिशियल पॉइंट इट विल बी जीरो, as we all know that, ठीक है, but when it starts to move, when it begins to move, it will be carrying somewhat velocity, क्योंकि जब push दोगे तभी कुछ ना कुछ इसका velocity रहेगा, so I am taking a tangent to the curved path, ठीक है, so that will be somewhat u, initial velocity u रहेगा, ठीक है, and the angle will be somewhat कुछ तो रहेगा angle, ठीक है, so I will take this as angle alpha, इसको angle alpha करके बोलते हैं। Now when this object reaches maximum height, ये maximum height reach करेगा, so this object is moving with initial velocity, कुछ initial velocity से move करेगा, but the initial velocity along the y-axis will be zero. मेरी बात समझो बच्चों, initial velocity जब y-axis के along zero हो जाती है, जो भी आपने दिया है, say for example 50 meter per second से आपने किसी object को फेंका है, when that object reaches maximum height, the initial velocity along the y-axis ऊपर बढ़ने के लिए zero हो जाता है, because of gravity, तब uy is equals to, आप लोग क्या करके लिखते हो, you're going to write it as zero. Is that clear, my dear kids? ये zero हो जाता है, तो फिर ये क्या हो जाता है सर? Initial velocity along the x-axis. मैंने आपको एक चीज बोला था, whenever you're trying to resolve a vector, you'll get two or more than two components. Since we are using two coordinate system, so we will get how many components? दो components मिलेंगे, एक along the x-axis, another one along the y-axis. So here into this diagram, we are using initial velocity as an example, which is a vector quantity. Since it is traveling into two coordinate, so it will be going to split. It will be going to split, resolve into two components. One, initial velocity along the x-axis, जो कि हमने ux करके लिखा है, another one, initial velocity along the y-axis. जब initial velocity along the y-axis zero हो जाता है, so the object is meant to be at the maximum height. उसका मतलब ये है कि object maximum height पे है, तो ऊपर और नहीं बढ़ेगा. Definitely it will be go get into the what? Horizontal path. ये सीधा जाने की कोशिश करेगा, but the object is facing gravity at each and every point of the moving path, जो मतलब moving at the path, तो इस path के along जब object move करता रहेगा, it is tending to move in this direction, the ball wants to come here, because due to gravity is acting on this body, so that path will become what? Projectile. Trajectory, ठीक है, तो ux जो है ना, it will be not going to travel into horizontal path, it will be going to travel into trajectory path में move करेगा. Now my dear kids, ux is equals to, ये कितना बनता है सर, इसको हम कैसा करें सर, we are not getting how to make this, तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा पता है, you need to put another vector, आपको और एक vector डालना पड़ेगा, से फॉर एग्जाम्पल यहां से आप एक डायरेक्शन को
प्रोजेक्ट करते हो, क्या करते हो, डायरेक्शन को प्रोजेक्ट. सो दिस इज नथिंग बट इनिशियल वेलोसिटी यू. ये क्या है, इनिशियल वेलोसिटी यू, बट यू डोंट नो द वैल्यू ऑफ इनिशियल वेलोसिटी अलोंग द एक्स कंपोनेंट, है ना. मैंने आपको बोला था कि आप ऐसे खड़े हो, थोड़ा सा गिर रहे हो, तो देयर इज अ पॉसिबिलिटी आइदर यू आर गोइंग टू फॉल और यू आर गोइंग टू मेक बैलेंस. मतलब आपका जो वेट है ना, दो हिस्सों में बटा हुआ है, यहाँ पे वेलोसिटी बटा हुआ है. तो मैक्सिमम इनिशियल वेलोसिटी विल बी अलोंग द एक्स एक्सिस, नॉट अलोंग द वाई एक्सिस, बिकॉज अलोंग द वाई एक्सिस व्हेन द बॉल रीचेस टू द मैक्सिमम हाइट द इनिशियल वेलोसिटी अलोंग द वाई एक्सिस विल बी जीरो. अलोंग द एक्स एक्सिस देखना पड़ेगा कितना आता है, ठीक है. बट द इनिशियल वेलोसिटी इज यू, ये तो हमको पता है. कितने लोगों को पता है यू है इनिशियल वेलोसिटी, सबको पता है सर, है ना. तो ओरिजिन पे कुछ भी आपने पुश नहीं दिया, इसलिए जीरो हो गया था वो. लेकिन जीरो की बात हम लोग नहीं करेंगे, क्योंकि जीरो और इनिशियल वेलोसिटी कुछ तो है, एक साथ नहीं रह सकते, ठीक है. चलो नाउ आई विल टेक अ डिफरेंट कलर. कौन सा वाला कलर लेंगे, आई विल टेक द ब्लैक कलर. सो आई विल मेक अ लाइन हियर, मैं एक ऐसा लाइन बनाऊंगा. क्या ये लाइन आपको सबको दिख रही है बच्चों? So this is your opposite side, the line I made with the black color, and the red color is hypotenuse. Kya hypotenuse hai? And this is cos, not cos. Main seedha answer pe chala gaya. This is adjacent. Theek hai. Okay. Ye to pata chal gaya. To fir angle kahan pe ban raha hai? So this is your right angle, and this is angle. So right angle triangle hai. So what will get, हमें क्या मिलेगा सर? cos theta is equals to adjacent by hypotenuse. So adjacent का value हमें find करना है. Okay, so then hypotenuse क्या है यहाँ पे? u है. So u cos theta. Now tell me what is adjacent. Adjacent is ux. क्या मेरी बात आपको समझ में आ रही है बच्चों? Adjacent is what? Ux. तो Ux क्या है? U cos theta है. मेरी बात समझ में आई कुछ? तो Ux is equals to कितना लिखना चाहिए? So we should write U cos theta. तो ये बात बहुत ही क्लियर तरीके से आपको समझ में आ गई बच्चों? मैंने Ux का वैल्यू कितना लिखना है? I should write U cos theta. Simple है. So this is, you know, a logical explanation of the ux value. Matlab initial velocity along the x axis kitna hai? So that is u cos theta. Kitna hai? U cos theta. Chalo. So ux is equals to u cos theta. Ye to cheez pata chal gaya. Means if you take initial, wait, if you take initial velocity along the x axis, agar le le aap yahan pe, so what is the value of ux? That is u cos theta. Sir, what if you want to split the initial velocity along the y axis, sir? Aap uska bhi to value bataiye. Now my dear kids, to get the value of uy along the y axis, initial velocity, yes, very good Parijan. So opposite wala factor hai na, ye cheez aapko lena padega. Opposite wala factor kya hoga? Sin theta is equals to opposite by hypotenuse. This implicates what? Hypotenuse into sin theta, because you need to recognize opposite side. Sir, opposite side ka value hame find karne se initial velocity along the y axis kaise milega sir? How it is possible? I will tell you my dear kids how. To maine isko pakda aur yahan pe rakha. See here. Abhi ye arrow mark kahan pe? Opposite side pe hi hai na. So whatever the trigonometric component value at the opposite side, it will be the value of initial velocity along the y-axis. ठीक है, चलो. तो opposite क्या है? Sir, opposite है u to the base y. तो u to the base y क्या है? Initial velocity along the y-axis. Sir, hypotenuse क्या है? वो आपका initial velocity है. So u sin theta. क्लियरली समझ में आया ये डायग्राम? यू नो, ऑन द बेसिस अपॉन दिस डायग्राम यू आर गोइंग टू गेट अंडरस्टैंड अ डेरिवेशन. नेक्स्ट एक डेरिवेशन आने वाला है. तो ये डायग्राम बहुत ही इंपॉर्टेंट है. इफ यू अंडरस्टैंड दिस,
यू कैन अंडरस्टैंड दैट डेरिवेशन वेरी मच इजीली. तो बुक में आपको डायरेक्ट ऐसा मिलेगा विदाउट सॉल्विंग दीज थिंग्स. तो आप दिमाग खराब कर लोगे, यार इसने यू एक्स ऐसे क्यों लिखा है, यू कॉस थीटा यू वाई क्यों लिखा है, व्हाई दे आर राइटिंग लाइक दैट. ठीक है. सो डू एवरीवन इज गेटिंग व्हाट आई एम ट्राइंग टू से? यहां पे मैंने जो भी बोला अभी समझ में आया? किसी को कोई दिक्कत? नाउ सी हियर, आई मेक अ वेक्टर शिफ्टिंग. वेक्टर शिफ्ट करके मैंने वाई पे रख दिया, इसको मैंने एक्स पे रख दिया. अभी समझ में आया कुछ? मैंने यू U जो क्वांटिटी है, द क्वांटिटी यू आई हैव स्प्लिटेड, यू को मैंने दो हिस्सों में बांट दिया, एक यू एक्स और दूसरा यू वाई. यू एक्स का यू कॉस थीटा मिला एंड यू वाई का यू साइन थीटा मिला. यस, एंड वन थिंग यू जस्ट मेक इट क्लियर, साइन और कॉस जो है ना, इट विल कम विथ रिस्पेक्ट टू सिनेरियोस, नॉट विथ रिस्पेक्ट टू एक्सिस. साइन थीटा वाई एक्सिस पे ही आएगा, कॉस थीटा एक्स एक्सिस पे ही आएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है. इट विल बी नॉट लाइक दैट. इट डिपेंड्स अपॉन द कंडीशंस एंड सिनेरियोस. द कॉस एंड साइन चेंजेस. यू जस्ट कीप दिस थिंग इनटू योर ब्रेन. आपके दिमाग में ये फिट पक्के तरीके से कर लो. कुछ समझ में आया? यस. कुछ टीचर्स YouTube पे वो लोग क्या बोलते हैं, दैट cos थीटा इज पर्टेनिंग टू x एक्सिस एंड sin थीटा पर्टेनिंग टू y एक्सिस. कुछ, आई एम नॉट सेइंग ऑल, ठीक है. सो डोंट बिलीव दैट. cos एंड sin varies विद रिस्पेक्ट टू scenarios एंड conditions. बस इतना ही दिमाग में रख लो. हो सकता है कि sin थीटा x एक्सिस पे आ जाए एंड cos थीटा y एक्सिस पे चले जाए, इट डजंट मैटर. बट वन थिंग, मैंने आपको एक चीज बताया था, वाइल डूइंग द डॉट प्रोडक्ट एज वेल एज क्रॉस प्रोडक्ट, डॉट प्रोडक्ट के साथ जो मैग्नीट्यूड आता है उसके साथ कॉस फिक्स आएगा, एंड क्रॉस प्रोडक्ट के साथ जो मैग्नीट्यूड जो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन आएगा दैट विल बी साइन थीटा. ये चीज दिमाग में रख लेना, ठीक है? क्लियर? ओके, ये डायग्राम तो बहुत ही क्लियरली समझ में आ गया ना बच्चों. एनी डिफिकल्टी टू अंडरस्टैंड दिस डायग्राम? ओके, सो मैं और एक चीज बताना चाहूंगा आपसे. ओके, आई वॉन्ट टू टेल यू अनदर थिंग, आई विल टेक अनदर एग्जाम्पल. मैं इसका एक्सप्लेनेशन जो है ना नेक्स्ट क्लास में करूंगा इसका. तो और एक ऐसा ही कॉम्पोनेंट ब्रेकिंग वाला कंसेप्ट बताऊंगा इधर राइट हैंड साइड में. ओके, सो से फॉर एग्जाम्पल, दिस इज द प्लेन सर्फेस. यू आर कीपिंग एन ऑब्जेक्ट. So the weight of this object is acting in this direction. ठीक है. So this is weight. क्या है ये? Weight है. अगर मैं इस सरफेस को यहां तक उठा लूं और ये सरफेस को ऐसे बना लूं, ठीक है. Try to understand my point. If I make like that, तो तब क्या होगा? See, like this. When you're keeping, an object like this, आपने object को ऐसे रख दिया. Now, tell me, what you're going to observe? यहाँ पे आप लोग क्या observe करोगे? Tell me, क्या weight ऐसे ही act करेगा? Do weight act still like this? W is equals to mg. No? पक्का क्या ऐसे एक्ट करेगा? टेल मी, डू वेट एक्ट्स लाइक दिस? इज इट सच में? इज इट पक्का? Tell me, quick से बताना चाहिए. Weight कैसे act करेगा? Still weight is acting like this. क्या ये सही है? तो फिर ये क्या है? अगर ये weight है,
तो फिर ये क्या है? टेल मी. क्विक से बताना होगा आपको. टेल मी, फट से बताना होगा आपको. वेट रेड कलर, पक्का है आपको? वेट रेड कलर है. नाउ लेट मी टेल यू वन थिंग माय डियर किड्स, वेट विल बी नॉट इन रेड कलर, वेट विल बी ऑलवेज इन ब्लैक कलर. ये वाला है ना, इसको वेट कहेंगे हम लोग, ठीक है? लेकिन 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 सी हियर, द वेट एक्टिंग हियर विल बी समवॉट डिफरेंट. ठीक है, वो क्या रहेगा पता है? दैट वेट इज नथिंग बट mg cos थीटा. ये वाला फैक्टर होगा ना, ये mg cos थीटा होगा, बिकॉज दिस इज थीटा. ओके, दिस इज राइट एंगल ट्रायंगल एंड दिस इज एडजेसेंट वैल्यू. ये आपका एडजेसेंट होगा, सो द वैल्यू ऑफ एडजेसेंट विल बी mg cos थीटा. एंड हियर, यहाँ पे वेट यहाँ पे जो एक्ट करेगा ना, दैट विल बी mg sin थीटा. You know, weight not acts with respect to angle. Weight always acts in the direction of gravity. मेरी बात समझो. तो gravity का direction इधर नीचे है, तो weight भी उसी direction में act करेगा. The angle from the plane surface 90 degree. ये जो term है ना, that will be mg cos theta. क्योंकि वो adjacent बन जाएगा. Yes. समझ में आया कुछ? और यहाँ पे जो है ना, ये जो red color यहाँ पे है ना, इसको उठा के आपको क्या करना है? यू नीड टू टेक लाइक दिस यहां पे, एंड दैट विल बी mg sin थीटा. कुछ दिमाग में आया? सो दिस इज वेरी कॉम्प्लिकेशन. ये आपका कॉम्प्लिकेशन यहीं से स्टार्ट हो जाएगा. एंड यू नीड टू अंडरस्टैंड, एंड दिस इज वेरी डिफिकल्ट थिंग. जब तक ऐसे बहुत सारे डायग्राम्स को आप समझोगे नहीं, तब तक ये चीज आपको समझेगा नहीं. क्लियर? This is very much interesting and very much important because maximum NEET, JEE Mains, CET level questions will come and based upon these types of diagrams. The block is sliding, the ball is rolling. इस तरह के questions आपको बहुत सारे आएंगे. तो ये चीजें आपको बहुत समझनी पड़ेंगी. If you see competitive exams books, you will come to know that mg sin theta, f sin theta, mg cos theta, f cos theta, w sin theta. नॉर्मल रिएक्शन n sin थीटा, fs cos थीटा, ऐसे बहुत सारे आएंगे. आर यू गेटिंग माय पॉइंट माय डियर किड्स? मैंने जो बोला आपको समझ में आया कुछ? मैंने आपको ये सारी चीजें क्यों समझाई? बिकॉज दीज टाइप्स ऑफ कॉम्पोनेंट वाले थिंग्स आपको बहुत आने वाले हैं अभी आगे, तो आपको रेडी रहना पड़ेगा इन चीजों के लिए. ओके, एनी हाउ, दिस इज 11:17. तो इसका जो रिमेनिंग एक्सप्लेनेशन पार्ट है ना, वो थोड़ा सा बड़ा है बच्चों. मैंने आपको जितना टेक्निकल चीजें इस डायग्राम के समझानी थी वो समझाया मैंने. द एक्सप्लेनेशन पार्ट इज लार्जर. विद दैट इफ वी सी डेरिवेशन विल गेट इजीली और अंडरस्टैंड भी होगा. आज एक्सप्लेनेशन करके फिर से मैं डेरिवेशन कल से स्टार्ट करूंगा, तो थोड़ा सा वो कहते हैं ना, गैप विल बी देयर. सो टू कीप द कनेक्टिविटी, I'm going to keep the explanation of this diagram tomorrow in the next lecture, lecture number 14. With that, we are going to see derivations. ठीक है? So, वो derivation जो होगा ना, it will be the expression for the path of the projectile is parabola. तो path तो parabola रहेगा, और उसका जो expression है ना, हम लोग कल देखते हैं. चलिए बच्चों, थैंक यू फॉर सिटिंग पेशेंसली इन अ क्वाइट मोड विद फुल ऑफ एंथुसियास्टिक. ठीक है, थैंक्स, जय हिंद.